हेलो एवरीवन, आई एम कैरोप्रैक्टर डॉक्टर बजरंग। ही इज माय पेशेंट और ये स्कोलियोसिस ट्रीटमेंट। और करीबन इनको कितने साल से प्रॉब्लम थी? 6 साल। क्या नाम है? अपना पूरा एड्रेस बताएंगे एक बार। मेरा नाम है प्रभु कुमार, बिहार मतलब बिहार राज्य है मेरा और सुपौल डिस्ट्रिक्ट। ओके, ये बिहार से आए हैं। डॉक्टर बजरंग सर से मिले तो इसने बताया मतलब गाजियाबाद में ट्रीटमेंट करवाना पड़ेगा 20 से 25 दिन। तो मैं 20 दिन करवाया और 20 दिन में हमको 80% मतलब आराम है। अभी इनका जो पोस्चर देख सकते हैं आप, जो इनको स्कोलियोसिस में क्या था कि इनका जो स्पाइन है वो ऐसे बेंड होने के बाद में ऐसे यहाँ से ये ऐसे वो जो रील्स थी वो बेंड होके ऐसे हो गया था, जो थोरासिक स्पाइन से थोड़ा सा स्कोलियोसिस था। और अभी देख सकते हैं जो कि इनका स्पाइन अभी लेवल में आ चुका है। अभी अगर बात करते हैं इनका जो स्ट्रक्चर था वो पहले यहाँ से होते हुए इनको ऐसे था, जो स्पाइन है ये ऐसे था। और अभी जो शेप आया है देख सकते हैं, स्कैपुला जो है वो अपने लेवल में आ चुके हैं। बाकी का जो स्ट्रक्चर है ये देख सकते हैं, यहाँ से आपका ये पॉइंट हुआ T7 T8 T9 यहाँ से। और ये जो स्ट्रक्चर है बस थोड़ा सा ये यहाँ का बाकी है, मतलब 80% ये कंप्लीट हो चुका है। बाकी भी थोड़ा टाइम देना पड़ेगा, क्योंकि करीबन कितने साल से प्रॉब्लम थोड़ा सा दर्द? 6 साल से मतलब प्रॉब्लम। कितना क्या प्रॉब्लम था पहले स्टार्टिंग में? फर्स्ट डे बताइए। स्टार्टिंग में तो मतलब बहुत फुला हुआ था, बाहर था। और क्या क्या मूवमेंट नहीं होता था? लेटने में क्या लेटने में दिक्कत हो रहा था। और हेलो एवरीवन, आई एम कैरोप्रैक्टर डॉक्टर बजरंग। ही इज माय पेशेंट एंड सर्वाइकल स्पाइन एडजस्टमेंट। छोड़ेंगे बाहर, थोड़ा बाहर सांस ब्रीथ आउट, दोबारा से लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, तो थोड़ा रूट, बस बस, लूज छोड़ो, बस छोड़ो, लूज बस। एक सांस लेंगे, ब्रीथ इन ब्रीथ आउट, लूज छोड़ो, लूज छोड़ो, बस। स्कोलियोसिस ट्रीटमेंट, एक सांस लेंगे, छोड़ेंगे बाहर, रोज बस। सांस लेंगे, छोड़ेंगे, ब्रीथ आउट, ठीक है, बस। और पूरा बताइए। और चलता था तो मतलब झुक कैसे चलता था। ओके ओके, अभी थोड़ा चल के दिखाएंगे, वो कीजिए। अभी तो ऐसे उधर की टर्न लेके वापस आएंगे, घूमिए सीधा हुई। तो कितने साल से परेशान थे आप इस बीमारी से? 6 साल। 6 साल से। अब कैसा लग रहा है? अब सही लगा। दूसरों को क्या संदेश देना चाहते हैं जिनको ऐसी प्रॉब्लम है? और यहाँ का जो फीस के चार्जिंग, यहाँ रहने का, खाने का, रहना खाना हमारी तरफ से फ्री होता है, फ्री ऑफ कॉस्ट, कोई चार्जेस नहीं होता है। अब बताएंगे आप क्या कहना चाहते हैं यहाँ के बारे में? यहाँ तो मतलब रहने में अच्छा लगा हमको, मतलब घर के तरह लगा जी। और जिनको ऐसी प्रॉब्लम के बारे में क्या संदेश देना चाहते हैं? जिसको ये प्रॉब्लम होगा तो मैं यहीं भी भेजूंगा। ओके ओके, अच्छा लगा यहाँ का? जी सर। तो आपका ये वीडियो अपलोड कर सकते हैं? जी सर। ठीक है, थैंक यू। आपने फिर इनके बारे में कैसा लगा आपको बताएंगे? बहुत अच्छा लगा। पहले का जो दिखाया अपना ये शरीर, उसका जो पीछे का था तो बहुत उठा हुआ था। पहले जब आपने इनको किया था तो बॉडी में मतलब कि कितना क्या इम्प्रूवमेंट लगा है, आप बताएंगे? पहले बहुत अधिक था, अभी जो आप ट्रीटमेंट किए ना 20 दिन, उससे बहुत यानी कि 80 से 85% यानी कि सही कम हो गया। तो आप कहाँ से हैं सर? मैं झारखंड से हूँ। ये झारखंड से है। इनको क्या प्रॉब्लम था अपना बताइए? मेरा ये जो बैक पेन था और ओके ठीक है। तो वहाँ पे कितना सेशन हुआ था आपका? वहाँ 2 सेशन हुए। ओके, अभी अभी आज यहाँ पे जो सेशन मिला है अभी तो ट्रीटमेंट के लिए जो आए हैं, तो यहाँ पे कैसा क्या अनुभव रहा है अपना? बहुत अच्छा अनुभव रहा है। ओके। और मैं कहना चाहता हूँ जिनको ऐसी प्रॉब्लम रहती है, जिसका यानी कि ये सब प्रॉब्लम है
वो बजरंग सर से कांटेक्ट कीजिए। तो मेरा जो जितने भी कांटेक्ट में रहेंगे ये सब समस्या वाले, उसको मैं बजरंग सर को एड्रेस दूंगा। तो फिर आना पड़ेगा, तो लेके आऊंगा मैं। ठीक है, थैंक यू। ओके। अभी हमारी इंडिया में 3 ब्रांच है। पहली ब्रांच रुड़की उत्तराखंड, दूसरी ब्रांच ताजपुर मुजफ्फरनगर और हमारी तीसरी ब्रांच गोविंदपुरम गाजियाबाद में है।